लड़का और लड़की दोनों सोए हुए थे। तभी वहाँ लड़के की साली आ जाती है और उन लोगों को देखकर चिल्लाने लगती है और बोलती है, जीजा सिर्फ उसके साथ सोते हो मेरे साथ नहीं, और रोने लगती है। लड़का बोलता है, ये मेरी बीवी है, और उससे चिपकने लगता है और बोलता है, तुम जाओ यहाँ से। तभी साली रोते हुए चली जाती है लड़के की। बीवी जाने की कोशिश करती है, तभी लड़का उसे पकड़ लेता है और बोलता है, मत जाओ ना। तभी सब लोग खाना खा रहे थे। तभी लड़के की साली नौटंकी करते हुए रोने लगती है। लड़की बोलती है, तुम्हारा भी पति आएगा, उसके साथ सो जाना। तभी लड़की रोने और चिल्लाने लगती है। तभी लड़का जाने की कोशिश करता है। तभी लड़की उसका हाथ पकड़ लेती है और उसे खुश करने के लिए लड़के को एक पप्पी देती है। तभी लड़का बिना कुछ सोचे ही लड़की को किस करने लगता है। लड़की थोड़ा सा शर्मा जाते हैं।